एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा अनंत पृष्ठ 504। सतपुरुष बाबा फुलसंदे वाले कहते हैं, हे पवित्र आत्माओं, जो मनुष्य अपने माता पिता को दुर्वचन कहता है और बीमार वृद्ध दुखी अवस्था में उन्हें त्याग देता है, वह पाप आत्मा पुत्र कीड़ों से भरे हुए नरक में गिरता है। बूढ़े माँ बाप के बुलाने पर भी जो उनके पास नहीं जाता, उन्हें भोजन कराए बिना जो भोजन करता है, जो माता पिता को प्रणाम नहीं करता, वह पुत्र भयानक नरक में गिरता है और सर्प कुत्ते कीड़े आदि की नीच जोनी भोगता है। जो तुझको कांटे देवे तू उसके लिए फूल बिछाइए, सिर निवा के सबर करके घर को लौट आइए। एक व्यक्ति अति क्रोधी सतपुरुष बाबा फुलसंदे वालों के चरणों में नमन करके बोला, हे प्रभु, मैं अपने उग्र क्रोध को कैसे शांत करूं? हे प्रिय। तब सतपुरुष बोले, एक प्राचीन कथा सुनो। हमारे एक देवता अपने पिछले एक जन्म में ब्राह्मण कुल में पैदा हुए। उनका नाम था कुंड कुमार। बड़े होने पर वह तक्षशिला में एक शिल्प सीख कर आया और कुटुंब पालने लगा। माता पिता के मरने पर उसने धनराशि की ओर देखते हुए सोचा, ये धनराशि कमाकर मेरे संबंधी यहीं छोड़ गए, बिना साथ लिए ही चले गए, मुझे इसे साथ ले जाना चाहिए। उसने अपना सारा धन बिच्चे दान करके, अर्थात जो कुछ भी ले जाए वह उसे देकर दान दे दिया। स्वयं हिमालय में प्रवेश कर प्रव्रजित हो गया। फल फूल खाता हुआ बहुत समय तक वहीं रहा। फिर नमक खटाई खाने के लिए बस्ती में आया। क्रमानुसार वाराणसी पहुंचा, राजोद्यान में रहने लगा। अगले दिन नगर में भिक्षाटन करता हुआ सेनापति के द्वार पर पहुंचा। सेनापति उसकी चर्या से प्रसन्न होकर उसे घर में लिवा लाया। अपने लिए भोजन तैयार कर उसे कराया और वचन लेकर उसे वहीं राजोद्यान में बसाया। एक दिन कलाबू राजा शराब के नशे में मस्त तमाशों से घिरा हुआ बड़ी शान के साथ उद्यान में पहुंचा। वहां उसने मंगलशिला पट पर बिछौना बिछवाया। एक प्रिय मनोज्ञ स्त्री की गोद में सोया। गाने बजाने में होशियार नर्तिकाएं गाना बजाना करने लगी। देवेंद्र शुक्र की तरह ठाट बाट था। राजा को नींद आ गई। उन स्त्रियों ने सोचा, जिसके लिए हम गाना बजाना करती हैं वो ही सो गया, अब गाना बजाने से क्या लाभ। वे वीणा तूरिया आदि लेकर जहां तहां उद्यान में घूमने लगी और फल फूल तथा पत्तों से अनुरक्त होकर बाग में रमण करने लगी। उसी समय वह विरक्त उस उद्यान में पुष्पित शाल वृक्ष की छाया में प्रवज्या सुख का आनंद लेते वैसे ही बैठे थे जैसे श्रेष्ठ मस्त हाथी। एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा।